हेलो दोस्तों, नमस्कार। देख सकते हो हमारा बर्ड को। ये हमारा सेमी इसी फॉर्म है जो करीब इसमें अभी 8-10 हज़ार 10,500 अभी बर्ड पल रहा है। और वज़न काफ़ी इस लाट हमारा अच्छा है, बढ़िया है। और ये लाट काफ़ी अच्छा जाने वाला है हमारा। और इस लाट को हम 35 दिनों में लिफ्टिंग करने वाले हैं, क्योंकि ये भी 35 दिनों में काफ़ी अच्छा हमें प्रॉफिट मिल सकता है। क्योंकि अभी हमारा जो एफसीआर है वो 1.1 है। और अभी जो हमारा वेट है, एवरेज वेट लगभग 1800 ग्राम प्लस हो गया है। तो इस हिसाब से काफ़ी अच्छा अभी प्रॉफिट मिलने वाला है हमें। आगे हमारा वीडियो देखते रहें, हम रोज़ आपके लिए वीडियो